0 of a polynomial. It is that value of variable at which the whole value of polynomial Px becomes 0. X की ऐसी वैल्यू या वेरिएबल की ऐसी वैल्यू जिस पे पॉलिनोमियल क्या हो जाए, पूरा जीरो हो जाए, उसको बोलते हैं जीरो ऑफ पॉलिनोमियल, है ना. सपोज अगर इफ वी टेक सपोज 3x + 1, ठीक, सो इसकी पूरे की वैल्यू जीरो हो जाएगी. इसकी एक्स की वैल्यू ऐसी वैल्यू, एक्स की ऐसी वैल्यू जो जिस पे ये पूरे की वैल्यू जीरो हो जाए, ठीक है. तो वो वैल्यू निकालनी है एक्स की जिस पे पूरा जीरो हो जाए. तो इसको जीरो लेट कर लेते हैं, पी एक्स को जीरो होना है, तो जीरो लेट करके इसको पूरा जीरो लेके हम इस एक्स को कैलकुलेट करेंगे. तो वट एवर द वैल्यू ऑफ एक्स विल फाइंड आउट इज द जीरो. समझ में आ रही बात. सपोज इफ यू फाइंड, इफ यू हैव टू फाइंड आउट द जीरो ऑफ दिस पॉलिनोमियल, देन वी हैव टू टेक पी एक्स इज इक्वल टू जीरो, राइट. लेट दिस इज पी एक्स, है ना, लेट दिस इज पी एक्स. नाउ पी एक्स इज इक्वल टू जीरो. If we have to find out the value of this x at which it becomes 0, then we have to take 0, px is equal to 0, right? Then we have to find out the value of x. So px agar 0 hai, toh px ko yahan rakho, right? So we will be having 3x is equal to minus 1 and x is equal to minus 1 upon 3. See, this value of x is that value at which this will become 0. How? Suppose ye 0 hai, toh hum isko x ki jagah rakhenge, dekhte hai 0 aata hai nahi aata. 3 × −1/3 + 1, तो ये कट के क्या आएगा, −1 − 1 + 1 इज इक्वल टू जीरो. सी पी एक्स इज इक्वल टू जीरो हो गया ना एट एक्स इज इक्वल टू −1/3, ठीक है. सो एट एक्स इज इक्वल टू −1/3 पी एक्स बिकम्स पी −1/3. इट मीन्स पी −1/3 इज इक्वल टू दिस एंड इज इक्वल टू दिस एंड इज इक्वल टू जीरो. सो इट मीन्स this is the zero of the particular polynomial which was given initially. So mari baat, so here zero of polynomial hai. Now see, this was linear polynomial, so there is only one such value possible at which it will become zero. There is only one such value of this x is possible at which this whole polynomial px becomes zero, because it is a linear polynomial, right. So linear polynomial mein हमेशा वेरिएबल की एक ही वैल्यू पॉसिबल होती है जिसपे पूरा पॉलिनोमियल जीरो होगा. सी अदर देन दिस −1/3 देयर इज नो वैल्यू, देयर इज नो सच वैल्यू एट व्हिच इट विल बिकम जीरो. कोई भी वैल्यू रख लोगे जीरो नहीं आएगा सिवाय इसी वैल्यू में, इसी पे आएगा ये जीरो. समझ में आ रही बात. सो एक ही पॉसिबल वैल्यू ऐसी है जिसपे जीरो आए थे. कितनी पॉसिबल वैल्यू ऐसी होंगी जिसपे पूरा पॉलिनोमियल जीरो होगा, ये देख के क्या पता चलता है, डिग्री देख के पता. वी हैव टू सी द डिग्री ऑफ द पॉलिनोमियल, whether the degree is 1, whether the degree is 2, whether the degree is 3. If the degree is 1, then there is only one such value, meaning there is only one possible zero of the polynomial. If the degree is 2, then there are such two values are possible at which this whole polynomial will become zero. If we are having a quadratic polynomial, it means we will be having two zeros. Let us suppose we are having a polynomial like this 5x² + 3x + 1. Suppose we are having this, it means it's a quadratic polynomial because we have to see the degree. Degree is 2, degree is the highest power of the variable, it is 2, degree 2. So it means it's a quadratic polynomial. Quadratic meaning there are two such values, two zeros of, there are two zeros possible of a quadratic polynomial. Fine. So ये तो हो गया zeros of polynomial को की बात. See, अगर हमारे पास एक zero है तो हम उसको denote करते हैं alpha से. किससे? Alpha से. If we are having this value x is equal to −1/3, it is the zero, है ना. We have to denote it by alpha. Alpha is this symbol.
If there are two zeros possible, then we have to denote with alpha and beta. One zero will be denoted by this alpha and another zero will be denoted by this beta. Ek zero ko hum alpha le lenge, dusre ko beta. So ek alpha kaun sa lete hain? Usually alpha hum lete hain us zero ko jo positive hai. X ki aisi value jo positive hai usko hum alpha le lete hain. X ki value jo negative hai usko beta. Jaise suppose we are having -2 and -3. These two are the zeros, hai na? To hum isko alpha lenge, isko beta. Value wise ye bada hai, hai na? वैल्यू वाइज ये बात, तो ये एक ले लेंगे अल्फा और ये ले लेंगे बीटा. अगर दोनों पॉजिटिव है तो बड़ी वाली अल्फा छोटी वाली बीटा, समझ वाली बात. और अगर दोनों नेगेटिव है तो जिसमें वैल्यू ज़्यादा है नेगेटिव की, मतलब जो इंटीजर वैल्यू वाइज बड़ा है उसको अल्फा और जो इंटीजर वैल्यू वाइज छोटा है उसको बीटा. वैसे हम किसी को भी कुछ भी ले सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, बट एक यूजुअल एक स्टैंडर्ड वे बता रहा हूँ. समझ, दो एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है तो पॉजिटिव वाली अल्फा और नेगेटिव वाली बीटा. और अगर सिंगल जीरो है तो उसमें हम अल्फा ही लेंगे, वेदर इट इज़ नेगेटिव, वेदर इट इज़ पॉजिटिव, वेदर इट इज़ एनी वैल्यू. समझ में आ रही है बात, उसको हम अल्फा से ही डिनोट करेंगे. अगर क्यूबिक पॉलीनोमियल विल बी हैविंग थ्री जीरोज, तीन जीरो आएंगे, मतलब एक्स की ऐसी तीन वैल्यू आएंगे जिसमें पॉलीनोमियल क्या हो जाएगा, जीरो. तो हम एक को अल्फा डिनोट करते हैं, दूसरे को बीटा, तीसरे को गामा. ठीक है, अल्फा बीटा और गामा, तीन डिफरेंट वैल्यूज से हम डिनोट, इन तीन डिफरेंट सिंबल से डिनोट करते हैं तीन जीरो उसको पॉलीनोमियल के. समझ में आ रही है बात, बोलो. हाँ, तो ये बेसिक इंट्रोडक्शन है जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल के बारे में. अब एक रिलेशन होता है, रिलेशन बिटवीन जीरो ऑफ पॉलीनोमियल एंड कोफिशिएंट ऑफ पॉलीनोमियल. यस, सी हियर, रिलेशंस बिटवीन जीरोज ऑफ अ पॉलीनोमियल एंड इट्स कोफिशिएंट क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल के केस में. किसके केस में? क्वाड्रेटिक. See, if you are having a quadratic polynomial like this, px is equal to a x square plus bx plus c. This is our standard or general form, right? General form of a quadratic polynomial. इसमें coefficients a, b हैं और ये constant term है, right? हमारे पास suppose दो zeros हैं alpha and beta. क्यों? दो क्यों? क्योंकि ये quadratic है इसलिए दो zeros आएंगे. हमने एक को denote किया alpha से, एक को किया beta से. Now अल्फा बीटा में और इस ए बी सी में क्या रिलेशन है? अल्फा प्लस बीटा जो होता है इसको बोलते हैं सम ऑफ जीरोज. क्या बोलते हैं? सम ऑफ जीरोज. सम ऑफ जीरोज इक्वल टू होता है माइनस बी अपॉन ए, माइनस बी अपॉन ए, माइनस बी अपॉन ए, मीनिंग नेगेटिव ऑफ कोफिशियंट ऑफ एक्स ओवर कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर. समझ में आ रही बात, क्लियर है? सो ये रिलेशन होता है जीरोज और कोफिशियंट्स ऑफ ए पॉलीनोमियल में. अनदर रिलेशन इज अल्फा इनटू बीटा इज इक्वल टू सी अपॉन ए, सी अपॉन कॉन्स्टेंट टर्म ओवर कोफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर. सो दीज टू रिलेशंस आर टू बी रिमेंबर्ड ऑलवेज. ये दोनों याद रहना चाहिए हमेशा, ठीक है? ये हमें प्रूफ भी करना होगा. जैसे अगर एक क्वाड्रेटिक पॉलीनोमियल देगा, बोलेगा फाइंड आउट द जीरोज ऑफ पॉलीनोमियल, तो यू हैव टू फाइंड आउट टू जीरोज, देन यू हैव टू प्रूव दीज टू रिलेशंस आल्सो. तो हम जस्टिफाई करेंगे कि इक्वल है या नहीं है, ठीक है? हम कैसे करेंगे? जो जीरोज है उनको ऐड करेंगे, उसके बाद इस रेशियो को निकालेंगे, नेगेटिव रेशियो को, ठीक है? देखेंगे इक्वल है तो इट मीन्स दिस इज जस्टिफाइड, दिस इज प्रूव्ड, है ना इस रिलेशन. सो ये है रिलेशन बिटवीन टू जीरोज ऑफ ए पॉलीनोमियल and its coefficient if we are having quadratic polynomial, if we are having a cubic polynomial. So cubic ki general form kya hogi? Px is equal to, similarly px is equal to ax square plus b, sorry, ax cube plus bx square plus cx plus d. This is coefficient of x cube, coefficient of x square and coefficient of x, and this is constant term, theek hai? So is case mein teen zeros aayenge, let us say alpha बीटा एंड अल्फा बीटा एंड गामा, ये तीन आएंगे, ठीक. अब इन तीनों के केस में इन तीनों जीरोज का बी रिलेशन होता है इसके कोफिशियंट्स के साथ. फर्स्ट रिलेशन इज अल्फा प्लस बीटा प्लस गामा, सम ऑफ ऑल जीरोज. दिस इज सम ऑफ ऑल जीरोज. सम ऑफ ऑल जीरोज इज इक्वल टू माइनस बी ओवर ए, ठीक. सिमिलर सेम है ना सम ऑफ ऑल जीरोज में,
Second है product of all zeros alpha beta into gamma. Alpha beta into gamma is d upon a. Alpha beta into gamma is equal to minus d upon a. And third one, third relation is alpha beta plus beta gamma plus alpha gamma. Alpha beta multiply में, sorry, alpha into beta plus beta into gamma plus alpha into gamma. This is c upon a. यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है. ये जो चीज रेशियो था ना, ये पिछले वाले में क्या था, प्रोडक्ट के इक्वल था. अब ये प्रोडक्ट के डायरेक्ट इक्वल नहीं है, प्रोडक्ट नहीं है, ठीक है. ये क्या है, तीनों में रिलेशन है, दो का प्रोडक्ट प्लस अनदर दो का प्रोडक्ट प्लस अनदर दो का प्रोडक्ट, ठीक है. तो ये जो है तीनों का प्रोडक्ट है, ठीक है. उस केस में क्या था, कॉन्स्टेंट ओवर ए. इस केस में नेगेटिव ऑफ कॉन्स्टेंट ओवर ए. समझ में आ रही बात. सो ये भी लिख लेना, याद रखना है ये.